अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फ्लोरी बर्ड। आए मैं आज आपको अपना सेटअप जो है ना ज़रा दूर से दिखाता हूँ। जी, ये देखें, ये मेरा सेटअप लगा हुआ है एक छोटा सा। ये देखें, मैं आज आपको दूर से अपना सारा व्यू दिखाता हूँ। साथ ही खूबसूरत पौधे वगैरह भी लगाए हुए हैं। ठीक है, तो ये मैं आज करीब से दिखाता हूँ। ये देखें, ये हमारे लव बर्ड्स हैं। ठीक है, इनके हमने बॉक्स वगैरह उतार दिए हुए हैं क्योंकि अब इनका सीज़न ख़त्म हुआ है और इनकी क्वांटिटी पहले मेरे पास बहुत ज़्यादा थी। तो बस एक छोटा सा दरवाज़ा खुल गया जिसकी जैसे सारे के सारे जो है ना वो आज़ाद हो गए। खैर कोई बात नहीं, और आ जाएंगे। और ये देखें, ये हमारा एक पेयर है, इसमें बॉक्स लगा हुआ है और इन्होंने अंडे दे दिए हैं, जबकि ज़रूरत नहीं थी। मैं कहा दिए हैं कि नहीं दिए, मैं आपको दिखाता हूँ। नहीं, अंडे नहीं दिए। ये बल्कि मैं बॉक्स जो है ना ये उतार दूंगा इनका, ताकि जो है ना, क्योंकि अब इनका सीज़न नहीं है। और दूसरे नंबर पे बटेर तो हमने आपको पिछली दफ़ा भी दिखाया था। ये हमारा बटेर है, हमसे खेलता खुलता भी रहता है। और ये हमारा एक पेयर है। अच्छा, इसका नाम है मुन्ना। इस मुर्गे का नाम है मुन्ना। इसका हमने नाम मुन्ना रखा हुआ है। अच्छा, वो देखें, वो मुर्गी ने अंडा भी दे दिया हुआ है। चले, मेरे इल्म में नहीं था। अंडा भी दिया हुआ है इसने। और एक हमारा ये जोड़ा, ये भी हमने आपको पहले दिखाया हुआ है। अच्छा, ये जो है, ये जो ब्लैक वाला, ये हमने जो है कोई 15-20 दिन पहले जो है ना, हमने इसको ये रात को छत के ऊपर बैठा हुआ था, पकड़ा था। तो ये इसके लिए लेके आए थे हम एक फ़ीमेल, लेकिन ये दोनों ही मेल निकल आए हैं। और अभी ये हमारे केज फ्री है, ये भी फ्री है। इंशाल्लाह इसको भी हम किसी न किसी बर्ड्स के साथ इसको फिलअप करेंगे। ये हमारे वही बच्चे हैं। और अच्छा, मैं एक हमारी मुर्गी जो है ना अंडों पे बैठी हुई है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। मीनवाइल ये हमारे खूबसूरत छोटा सा एक हमारा गार्डन है। ये देखें, फूल भी निकल आए हुए हैं। चले, मैं अब आपको वो अपना दिखाता हूँ जिसको हमने अंडों की मुर्गी बैठी हुई है। एक मिनट, ये हमारी एक मुर्गी बैठी हुई है अंडों पे। ये देखिए, नाराज़ हो रही है हमसे कि मुझे ना छेड़ो। देखते हैं, ये मेरे ख्याल 15-20 दिन हो गए, अब इसके बच्चे निकल आने चाहिए थे। नहीं, अभी कोई बच्चा नहीं निकला इसका। तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, नाराज़ हो रही है हमसे। नहीं जी, मुर्गी तो हमारी फुल नाराज़ है। वो हमें नहीं पसंद करी कि हम उसके करीब बैठे, इसलिए हम इसका ये दरवाज़ा बंद कर देते हैं। इसको हमने पूरा माहौल दिया हुआ है। हमने इसको एक पूरी अपने बेड का एक जो है ना पूरा पोर्शन दिया हुआ है। इसको हम कर देते बंद, इससे पहले कि ये बहुत ज़्यादा नाराज़ हो, अंडों को डिस्टर्ब करे। हम दूसरा अंडा जो मुर्गी ने दिया उसको संभालते हैं, ताकि जो है ना उसको, उससे भी हम जो है ना बच्चे निकलवाएंगे। अब उसको लेके आते हैं। ये जी, मुर्गी ने हमारी ये अंडा दे दिया हुआ है। अब इसको हम ले लेते हैं, इसको संभालते हैं। नेक्स्ट जब इसके अंडे पूरे हो जाएंगे, ये हमारा मुन्ना है, फिर इसके मज़ीद और हम जो है ना बच्चे निकलवाएंगे। थैंक फॉर वाचिंग माय वीडियो। आप सबसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया।